ठंडी का मौसम और सर्दी खांसी ये आम सी बात है, चाहे वो बच्चे हो चाहे बूढ़े बुजुर्ग हो। तो एक आम सी दवा है, सबसे साधारण दवा है जो किसी भी आयुर्वेदिक दवा की दुकान पे मिल सकती है। सीतोपलादी चूर्ण, सीतोपलादी चूर्ण ले सकते हैं, तालिसादी चूर्ण ले सकते हैं और श्रृंग भस्म ले सकते हैं। ये तीनों में से कोई भी एक मिले तो आप इसका ले सकते हैं और इसको शहद के साथ दें बच्चों को। बच्चों के लिए डोज 1/4 चम्मच रहेगा, बड़ों के लिए आधा से 1 चम्मच ब्रांड के ऊपर। यदि साउथ इंडियन ब्रांड है तो आधा चम्मच, यदि नॉर्थ इंडियन ब्रांड है अधिकतर तो उसमें 1 चम्मच का इस्तेमाल करें। ये काफी रहेगा आपके सर्दी खांसी के लिए। बाकी दवाई लेने की जरूरत शायद ही पड़े, तो इसका इस्तेमाल करके एक बार देखिए, आपको जरूर फायदा मिलेगा।